दोस्तों लगभग कर लिया हमने 50-60 किलोमीटर का सफ़र कर लिया। यहाँ से 30 किलोमीटर बता रहे हैं अलवर है, अलवर से 20 किलोमीटर गरवाजी, तो मुश्किल से 50 किलोमीटर का सफ़र और रह गया, यानी कि 50% सफ़र हमने ख़त्म कर लिया है। अब आगे बढ़ते हैं जूस पी के। बड़ा फ्रेश महसूस हो रहा है जूस। यस। तो दोस्तों रेवाड़ी से चले थे, रास्ते में जूस पिया था और अभी पहुंच चुके हैं हम लोग अलवर क्रॉस करके जयपुर से जो अपना इसमें गरवाजी की तरफ जो रास्ता जाता है उस पर। अब मैं बता दूं आपको, हम यहाँ आए आज गरवाजी घूमने के लिए आए। गरवाजी बेसिकली अलवर से करीबन 20-22 किलोमीटर बाहर एक वाटरफॉल है और ये पड़ता है जिस पे सिलीसेट झील पड़ती है ना, जिस रोड पे, उसी पे ही। अब चलिए चलते हैं आगे और आगे का नज़ारा मैं आपको अपनी मोटरसाइकिल के कैमरे से दिखाता हूँ, यानी अपने मोटो व्लॉगिंग का जो सेटअप है उस कैमरे से दिखाता हूँ। रास्ते में कुछ फ़ोटोज़ एक गड़बड़ हो गई है दोस्तों, बहुत बड़ी। रास्ते में जो शूटिंग हुई थी वो डिलीट हो गई, पता नहीं कैसे, बट चलो वो तो रास्ते के था। जो नेचर है असली उसमें अभी पहुँचे हैं, अब इसको एक्सप्लोर करते हैं, इसको दिखाते हैं जो असली चीज़ देखने की थी। चलिए चलते हैं।
दोस्तों ये जंगल के अंदर से ये रास्ता बना हुआ है गरवाजी। तो सामने जो है ये पहाड़ है जिसमें गरवाजी मंदिर है और झरना है, इसको ही बोलते हैं गरवाजी। और ये पूरा ये जो राइट हैंड साइड में आप देख रहे हैं नाला है, जो पानी आता है ना बरसात के टाइम वो इसमें से निकलता है और सीधा सिलीसेट झील में जाता है। ये लो चलो फाइनली पहुंच गए और अब अपनी बाइक को लगाते हैं और ऊपर मंदिर में जाने के लिए तैयारी करते हैं। ये बाइक लगा दी हमने पार्किंग में और अब चलते हैं मंदिर।